एक गरीब किसान के पास सिर्फ एक मुर्गी थी जो हर दिन एक ताज़ा अंडा देती थी। लेकिन एक दिन कुछ अजीब हुआ। किसान सुबह उठा और देखा कि मुर्गी का अंडा काला था। किसान डर गया, लेकिन फिर उसने सोचा कि हो सकता है ये कोई आम बात हो। उसने वो अंडा बाजार में बेच दिया। लेकिन अगले दिन फिर वही हुआ, दूसरा अंडा भी काला। अब किसान को कुछ अजीब महसूस हुआ। उसने सोचा क्या मुर्गी के साथ कुछ गड़बड़ है। आखिरकार जब तीसरी रात आई, किसान ने मुर्गी पर नजर रखने का फैसला किया और जो उसने देखा उसने उसके होश उड़ा दिए।